नमस्कार दोस्तों, ईश्वर सदैव आपका भला करे और आपकी झोलियां ईश्वर के आशीर्वाद से हमेशा भरी रहे। तो दोस्तों, आज बात करेंगे हड्डियों में जो आपके कट-कट की आवाज होती है वो क्यों होती है, ये किस तरह की गंभीर बीमारी का संकेत देती है, ये क्यों इस तरह की जो समस्या होती है पैदा हो जाती है और आगे किन बीमारियों को ये जन्म दे सकती है। साथ ही साथ अपने खान पान में वो अपने रहन सहन में ऐसे क्या हम चेंजेस कर सकते हैं जिससे हम इस तरह की समस्या से निजात पा सकते हैं, वो सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी बस इतनी प्रार्थना है कि यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाएं। तो दोस्तों, बात करते हैं हड्डियों के कट-कट की आवाज की। देखिए, घुटने के जोड़ में लिक्विड्स की जब कमी होने लगती है तो उसकी वजह से इस तरह के कट-कट की आवाज आती है। देखिए, अगर हम इस चीज को एक नॉर्मल तरीके से समझें तो मशीन के पुर्जों में आप ग्रीस या तेल डालते हैं तब वो अच्छे तरीके से चलता है। ठीक उसी तरह से जो हमारी हड्डियों के जितने भी जॉइंट्स हैं वहां पे ग्रीस होता है, तरल होता है, चिकना पदार्थ होता है। और जब जोड़ों में चिकनाहट की कमी हो जाती है तो हड्डियां आपस में रगड़ खाने लगती है और कट-कट की आवाज आना शुरू हो जाती है। अब देखिए, ऐसा सबसे ज्यादा आपने देखा होगा कि पैरों के जो घुटने हैं वहीं होता है। इसका सबसे बड़ा रीजन यह है कि हम सबसे ज्यादा काम अपने पैरों के माध्यम से लेते हैं और जब युवावस्था में आप बहुत ज्यादा चलते हैं या बहुत ज्यादा शारीरिक श्रम कर रहे होते हैं या आप बहुत हैवी एक्सरसाइज कर रहे हैं या आप बहुत ज्यादा ट्रेडमिल इत्यादि का प्रयोग कर रहे होते हैं, तब भी इस तरह की समस्या लोगों में हो जाती है जिसमें हड्डियों का बीच का जो तरल पदार्थ है वो खत्म हो जाता है और वहां से कट-कट की आवाज शुरू हो जाती है। इसके अलावा जोड़ों के बाहर मौजूद कभी कभी मांसपेशियों के टेंडन या लिगामेंट्स के आपस में रगड़ से भी कट-कट की आवाज आती है। देखिए, हमारे शरीर में जो मौजूद टिश्यू हैं, इनके समूह को कार्टिलेज कहते हैं। आमतौर पे जो कार्टिलेज होता है वो दो हड्डियों के बीच मूवमेंट में सहायता करता है और कार्टिलेज के घिसने पर दोनों हड्डियां आपस में घिसने से कट-कट की आवाज करने लगती हैं। हड्डियों से कट-कट की आवाज का मतलब हड्डियों में वायु की अधिकता होना भी एक बहुत प्रमुख कारण होता है, जिसके कारण से हड्डियों के जोड़ों में या तो बबल्स बनने लगते हैं, टूटते हैं, जिसकी वजह से हड्डियों में कट-कट की आवाज निकलती है। हड्डियों से इस प्रकार की आवाज आने का मतलब है कि जोड़ों में लुब्रिकेशन की कमी का होना। शुरुआत में किसी भी व्यक्ति को कोई तकलीफ नहीं होती है, लेकिन आगे चलकर इसके कारण असहनीय पीड़ा का सामना करना पड़ता है। अब बात करते हैं कि कैसे हम इन जोड़ों के दर्द से, खासकर कट-कट की आवाज से राहत पा सकते हैं। देखिए, जो कट-कट की आवाज होती है ये नी के खराब होने की शुरुआत भी होती है। तो यदि आपकी किसी भी हड्डी में इस तरह की कट-कट की आवाज आ रही है तो आप अभी से सतर्क हो जाएं, अपने खान पान का विशेष ध्यान दें। खासकर डेली डाइट में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन और विटामिन की भरपूर मात्रा लें। एक्सरसाइज करें, लेकिन बहुत हैवी एक्सरसाइज ना करें। स्ट्रेंथ एक्सरसाइजेज जिससे आपके शरीर को, खासकर पैरों को मजबूती मिले, वो जरूर करें। इसके अलावा कुछ विशेष पोषक तत्वों के अपने शरीर में कमी ना होने दें, जैसे कि दूध, मेथी, चना, गुड़ और हरी सब्जियां। ये वो चीजें हैं जो आपके शरीर में जो विशेष चीजें होती हैं, खासकर कैल्शियम, आयरन, इन चीजों की कमी को दूर करती हैं। बहुत ज्यादा देर तक एसी में ना रहें। शरीर को पर्याप्त सूर्य की रोशनी कम से कम 15 से 20 मिनट जरूर दें। इसके अलावा शरीर को सूरज की रोशनी से विटामिन डी मिलता है जो कि कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है और जो भी आप दूध, दही, पनीर लेते हैं इसमें जो कैल्शियम होता है उसका अवशोषण धूप की रोशनी से ही सबसे अच्छे तरीके से हो सकता है। इसलिए धूप की रोशनी और खासकर सुबह के धूप की रोशनी, अर्थात सुबह सूर्योदय से लेकर 8 बजे तक की जो रोशनी होती है उसका अपने शरीर पे जरूर से पड़ने दें। इसके अलावा कैल्शियम की कमी अपने शरीर में ना होने दें। कुछ विशेष एक्सरसाइजेस जैसे पैरों को 30 डिग्री एंगल पे उठाना,
और फिर उन्हें वहां 5 से 10 मिनट तक होल्ड रखना और फिर नीचे लाना। इस तरह की एक्सरसाइजेस जरूर शामिल करें। ये आपके पैरों में, घुटने में स्ट्रेंथ देती हैं। इसके अलावा उत्तान पादासन, ये एक बहुत अच्छा आसन है जो आपके पैरों की जो नसें हैं उनको बहुत ज्यादा मजबूत बनाती है। इसके अलावा पैरों को अलग अलग डायरेक्शन में गोल गोल घुमाना, सर्कुलर मूवमेंट में क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, ये दोनों रोटेशन करें। ये कुछ एक्सरसाइजेस हैं जो आपके शरीर के लिए बहुत जरूरी हैं। बहुत भार उठाने वाली एक्सरसाइजेस ऐसे लोग ना करें। ट्रेडमिल का प्रयोग ना करें। यदि आप अपना वजन घटाना चाहते हैं तो अपनी कैलोरी को कम करें और वॉक करें, लेकिन बहुत तेज से रनिंग ना करें। तो इन चीजों का यदि आप ध्यान देते हैं तो हड्डियों में जो आपके कट कट की आवाज है वो आनी भी कम हो जाएगी। पैर की हड्डियां जो हैं वो भी मजबूत होंगी। इसके अलावा इस तरह की जो बीमारी है जिसमें कट कट के आपको आवाज आती है, उसमें पोषक तत्वों का बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो उसमें कुछ चीजों का आप सेवन जरूर करें, जैसे कि चना और गुड़। ये एक ऐसी चीज है जो आपके शरीर में बहुत ही ज्यादा मजबूती प्रदान करती है। हड्डियों के लिए ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। गुड़ और चना ये आपकी मांसपेशियों को भी मजबूत बनाता है। इसके अलावा मेथी के दाने को यदि आप रात में पानी में भिगो दें और सुबह से चबा चबा कर खाएं और फिर इसके बाद इसका पानी भी पी लें, तो नियमित रूप से ऐसा करने से हड्डियों के बीच बनने वाले एयर बबल्स की समस्या खत्म हो जाती है और आवाज आना भी बंद हो जाती है। इसके अलावा दूध, दही, पनीर, इन चीजों का सेवन जरूर करें जिससे आपको पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम की प्राप्ति हो सके। इसके अलावा दूसरे अन्य कैल्शियम रिच स्रोत जैसे कि संतरा, आपके मखाने, ये ऐसी चीजें हैं जो आपके शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद हैं और शरीर की हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। तो दोस्तों, आशा करती हूँ ये वीडियो आपके लिए फायदेमंद रहा होगा। यदि पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए